फ्रेंड्स, कनेरी के लिए सॉफ्ट फूड बनाने के लिए आपको चाहिए होंगे 2 अदद अंडे, या अंडे अपने अच्छी तरीके से बॉयल कर लेने हैं, ठीक है, ये हार्ड बॉयल करने हैं इसे। 2 अंडे होंगे इसके लिए, और आपने इसे करना होगा कुछ इस तरीके से, जो बारीक साइड हो उसकी उस तरीके से आपने इसको यूं मैश करना है। फ्रेंड्स, एक फूड कनेरी के लिए उसकी ज़िंदगी के बराबर है, ये उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं। अगर आप उसे ये नहीं खिलाएंगे तो ना ही वो ब्रीड करेंगे और ना ही आपके जो बर्ड्स हैं, जो कनेरी हैं आपकी, वो हेल्दी रहेंगी, बल्कि वो सुकड़ते चले जाते हैं। तो एक फूड कम से कम महीने में 2 से 3 मरतबा उसे देना लाजमी है। ज़्यादा भी ना दिया करें दोस्त। अगर आप ज़्यादा कनेरीज को ये देंगे तो उसकी वजह से बर्ड्स में चर्बी चढ़ जाती है और वो ब्रीड के काबिल ही नहीं रहते। आपने अच्छे तरीके से इसको मैश कर लेना है, यूं ये सवैयाँ बन जाती हैं इनकी। अगर आप हार्ड बॉयल करेंगे, अच्छे तरीके से हार्ड बॉयल करेंगे, तब जाके ये इस तरीके से होगा, वरना आपके ये सही नहीं बनेंगी। तो दोस्तों, मैं अपने ये कनेरीज को मैं खिलाता रहता हूँ। आप भी कोशिश करें कि अपने बर्ड्स को ये फूड खिलाएं, क्योंकि ब्रीडिंग सीजन का आ रहा है अभी, और ये अगस्त का मौसम है फ़िलहाल, तो कुछ ही अरसे में इनकी ब्रीडिंग स्टार्ट होने वाली है। ठीक है दोस्तों, ये अब अच्छी तरीके से तैयार हो चुके हैं। अब आपने क्या करना है, इसमें कोई भी चीज़ मिक्स नहीं करनी है फ्रेंड्स। काफ़ी दोस्त कहते हैं कि इसके अंदर ब्रेड इस्तेमाल किया जाए और ब्रेड क्रम्ब वगैरह इस्तेमाल की जाए, दूसरी चीज़ें इस्तेमाल की जाए। एक बात मेरी याद रखें, कनेरी को कभी भी आप ब्रेड क्रम्स ना खिलाएं। अगर ये ब्रेड वगैरह कनेरी को, और अगर आपके पास तीतर वगैरह हैं या काला तीतर आपके पास है, और अगर आपने उसे ये खिला दिए तो एक ही दिन के अंदर एक्सपायर हो जाएंगे वो। क्योंकि ये एक्सपीरियंस मेरे अपना भी है और मुझसे हो चुका है ये, कि एक बार मैंने लवर्स के लिए बनाए थे और उसमें मैंने ब्रेड का यूज़ किया, तो एक ही दिन के अंदर कनेरी मेरी एक्सपायर हो गई, और तीतर था मेरे पास काला तीतर, वो भी एक ही दिन में एक्सपायर हो गया। तो काइंडली फ्रेंड्स, इसीलिए आपसे कह रहा हूँ कि आप लोग भी जो है ना इस चीज़ में मोहतात रहें कि ये बिल्कुल कनेरीज को और तीतर वगैरह को आप ब्रेड क्रम्ब वगैरह इसमें इस्तेमाल ना करें। तीतर को तो बिल्कुल भी ना देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे इसके अंदर, ये वर्सला का कंपनी की है ओमनीविट, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं इसमें ये यूज़ करने वाला हूँ। ये बहुत अच्छे विटामिन हैं, मैं अपने सारे बर्ड्स को देता हूँ ये तो फ्रेंड्स। तो इसमें आप यूँ मिक्स कर लें। और फ्रेंड, दूसरी चीज़ मेरे पास ये फर्टिविट पड़े हुए हैं। फर्टिविट का ये फ़ायदा है कि इससे सारे एग इनके फर्टाइल होते हैं, ठीक है, यानी वो सारे बच्चे उनमें निकल आते हैं उन अंडों में। वगैरह काफ़ी यूँ होता है कि अंडे आपके ऐसे ही पड़े रहते हैं और वो ज़ाया चले जाते हैं। ये ब्रीडिंग से पहले दे रहा हूँ दोस्तों मैं, क्योंकि अब इनकी ब्रीडिंग स्टार्ट होने वाली है, तो अभी इसमें यूज़ कर रहा हूँ ताकि मेरे बर्ड्स के अंदर जो कमी है, जो सीड से पूरी नहीं होती, वो इसके ज़रिए से पूरी हो जाए। फ्रेंड्स, तीसरी चीज़ ये है कैल्शियम्स हैं। ये भी वर्सला का कंपनी के हैं, कैल्सीलेक्स। इनकी कीमत भी दोस्तों आपको बताता चलूँ मैं। ये जो ओमनीविट है और ये फर्टिविट, ये आपको जो है ना बर्ड्स प्लानेट से मिल जाएंगे।
लेकिन आजकल ये महंगे हो चुके हैं। पहले 1700-1800 रुपये के थे, लेकिन अब ये 2200 से 2300 रुपये के एक है। 2200-2300 रुपये का ये एक, और ये भी इतने तक मिल जाएगा क्योंकि डॉलर महंगा हो चुका था बीच में। और ये भी आपको इसी तरह मिलते हैं 24 से 25, उसमें 3000 से 3500 रुपये में। ठीक है फ्रेंड्स। अच्छा, तो अब हमने इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है आपस में। ये मैं अपने बर्ड्स को फिलहाल तो दे रहा हूँ 10 से 11-12 दिन के अंदर दे रहा हूँ उसे, यानी एक हफ्ते का कभी कभी मैं देता हूँ, हर हफ्ते दे देता हूँ, लेकिन कोशिश करें 10 दिन के अंदर दे दें उनको। ज़्यादा नहीं देना दोस्तों, थोड़ा थोड़ा सा अपने इस्तेमाल कराना है। इससे ये होगा कि आपके बर्ड्स काफ़ी शौक से भी खाते हैं कनेरी आपकी। और अच्छा दोस्तों, कनेरी का ये मसला भी है कि इसे ना आपने कब्ज़ होने देना है और ना आप इसे वैसे छोड़ सकते हैं कि इसे मोशन वगैरह लग सके। इसमें आपने क्या करना होगा कि एक तो ये आपने खिलाना है उसे, और कोशिश करें अगर आपके पास सलाद के पत्ते या आते हैं, सलाद के पत्ते वगैरह, तो वो लाजमी आप उनके केज में रखें। ठीक है, उससे ये होता है कि उनका पेट बिल्कुल सही रहता है और उनको कब्ज़ वगैरह की शिकायत नहीं रहती और आपके बर्ड सही रहते हैं। मगर कनेरी ऐसा परिंदा है छोटा सा, ये बहुत सेंसिटिव भी होता है और इसे काफ़ी महंगा भी है, एक्सपेंसिव, खुद भी एक्सपेंसिव है, और इसकी केयरिंग जो है काफ़ी लोग नहीं कर सकते हैं। और काफ़ी हमारे दोस्त ऐसे भी हैं जो शौक से बिल्कुल भाग चुके हैं। ठीक है दोस्तों, तो इतना मुश्किल नहीं है, लेकिन आपने थोड़ी सी केयर रखनी होती है कि इसे एक तो आप एक फूड खिलाया करें। ठीक है, गर्मियों में कम कर दें, महीने में 2 बार कर दें, और सर्दियों में जो ना आप इसे हर वीक खिला सकते हैं या 10वें 12वें दिन इस तरह से खिला सकते हैं। और उसके साथ साथ आपने सलाद के पत्ते इस्तेमाल करने जो बड़े से होते हैं, हम रमज़ान के महीने में भी या वैसे खाने के साथ हम इस्तेमाल करते हैं, वो आपने इनको खिलाने हैं। ठीक है दोस्तों, और वो इसी तरह रख लेना, उनको कोई आपने काट के नहीं रखने, बस वैसे ही रख लें, वो खुद ही उनको कुतर के खा जाते हैं। ये हो गया। और आपने देना कितना है दोस्तों, ये है, ये एक पेयर के लिए काफ़ी रहेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये एक पेयर के लिए काफ़ी रहेगा एक। ठीक है दोस्तों, थैंक यू सो मच। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए और आपके बर्ड्स को फ़ायदा हो तो इंशाल्लाह हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और कोई चीज़ पूछनी हो आप दोस्तों ने, कोई और मालूमात लेनी हो तो आप कमेंट में नीचे लिख सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, हमारे साथ रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।